बदलते मौसम के साथ सर्दी खांसी होना ये एक आम बात है, लेकिन अगर ये खांसी ज्यादा दिन तक रहती है तो आपको इससे काफी परेशानी हो सकती है। तो अगर आप भी लंबे समय से खांसी से परेशान हैं तो इस फल का इस्तेमाल आपको इससे तुरंत आराम देगा। आपको कैसी भी खांसी हो, सूखी हो या खांसी में बलगम आता हो, तो इस उपाय से दोनों ही प्रकार की खांसी में आपको फायदा मिलेगा। इसके लिए आपको चाहिए केवल एक चीज, और वो है बेहड़े का फल। बेहड़े का फल आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। आपको इस बेहड़े के फल की छाल को मुंह में रखना है और चूसना है, बस इसी से आपको तुरंत रिलीफ मिल जाएगा। बेहड़े में ब्रोंकोडायलेटर प्रॉपर्टीज होती है और जो श्वास नलिका को चौड़ा करके उसमें चिपके कफ को बाहर निकालने में मदद करती है।